फैक्ट नंबर 1, गाय एक दिन में 16 बार तक गोबर कर सकती है। फैक्ट नंबर 2, कुत्तों के पसीने की ग्रंथियां उनके तलवों में होती है। फैक्ट नंबर 3, शुतुरमुर्ग शेर की तरह इधर उधर घूम सकता है और एक घोड़े से तेज भाग सकता है। फैक्ट नंबर 4, गिलहरियों को लाल रंग नहीं दिखाई देता। फैक्ट नंबर 5, ब्लू व्हेल का दिल 1 मिनट में केवल 9 बार धड़कता है। फैक्ट नंबर 6, गधे की आंख की पोजीशन ऐसी जगह होती है कि वो अपनी चारों टांगों को एक साथ देख सकता है। फैक्ट नंबर 7, हमिंग बर्ड 1 सेकंड में 70 से 80 बार पंख फड़फड़ा सकती है। फैक्ट नंबर 8, एक भालू एक घोड़े के बराबर तेज दौड़ सकता है। फैक्ट नंबर 9, समुद्र में सबसे धीमी रफ्तार वाली मछली सी हॉर्स है।